पूरा सीटा पीटअप लगा है फिलहाल। पूरा यहाँ शिवरात्रि का कार्यक्रम हो रहा है। हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू न्यू ब्लॉग। तो गाइस रोज की तरह तुम्हारा भाई एक फिर से नया ब्लॉग के साथ तुम्हारे साथ प्रस्तुत कर रहा है। तो गाइस अभी के बाद फिलहाल 10:15 और 8:15 और तुम्हारा भाई यार फिर से थोड़ा जल्दी उठ गया था। क्या है ना, पेपर पर आया तो आदत डालने थोड़ा जल्दी उठने का है ना। तो फिलहाल भाई अभी चलते हैं, एक्सरसाइज हो गया अपना, पानी वानी पियेंगे, फिर चाय वाय पियेंगे है ना। फिलहाल गए अभी पीते हैं चाय वाय डेली की तरह। और मम्मी अपना ब्रेड को सेक दिया, मम्मी थोड़ा अच्छा लगता है ना सेका हुआ ब्रेड, तेल से थोड़ा सेक दिया है ना। तो चले पीते हैं चाय। और ये लड़की कर रही है क्लास, ऑनलाइन क्लास कर रही है। पढ़ता लिखता कुछ नहीं मैं कि पढ़ता हूँ भाई, पढ़ता हूँ, ऐसा नहीं है, पढ़ता हूँ। ये चाय पहले दादी को दे देते हैं। ले चाय। पहले दादी पूरा भगवान को साफ कर रही है। कल शिवरात्रि है ना, तो उसके लिए साफ सफाई कर रही है। फिलहाल दादी को चाय दे दी हूँ। पहले अपना चाय पीते जल्दी से। ये अपना नाश्ता रेडी हो चुका है, खाते नाश्ता चाय। पहले मैं नहाने जाने वाला था और इधर लाइट गोल हो गया भाई, तो जब लाइट आएगा तब जाएंगे नहाने। फिलहाल अभी बैठते हैं, क्या करेंगे भाई, और लेट नहाता हूँ ना मैं, कोई जल्दी नहा ले रहा था। ये देख रहे हो अभी भी ऑनलाइन क्लास कर ही रही है लाइट गोल होने के बाद भी। फिलहाल गाइस अभी मैं नहावा के बस तैयार हुए था और भाई भूख तो नहीं लग रहा है। फिलहाल नाश्ता किया था ना, तो अपना ब्रेड खाया था, तो भूख तो नहीं लग रहा है। यार मम्मी मस्त बना रही दाल चढ़ा के चल रही है। मम्मी नहीं पता कहाँ गई है। अरे कहाँ गई भैया? अच्छा इधर है। और इधर ये लड़की कल के लिए कपड़ा निकाल के रखी, कल महाशिवरात्रि तो बनेगी, कपड़ा पहनेगी, बड़ा कपड़ा पहनेगी, नया कपड़ा पहनूंगी बोलती। चलो भाई देख कोई नहीं। तो फिलहाल गए अभी मैं जा रहा हूँ घूमते फिरते। कल महाशिवरात्रि ना, तो कोई लगा तैयारी भी चल रहा होगा, इसलिए इसी बहाने थोड़ा देखना भी रहेगा क्या तैयारी हो रहा है। तो फिलहाल चलते थोड़ा रेलवे साइड हो रहा है बोलते कुछ है ना। अपनी लेम्बोर्गिनी को हल्का फुल्का पहुँच गया था और हवा चेक करते हैं इसमें है कि नहीं हवा। भाई अभी देखा मैं साइकिल तो भाई साइकिल में तो हवा ही नहीं है भाई, इसको हवा डालाना पड़ेगा। फिलहाल देख रहा हूँ हवा तो कम ही था। देखो इधर स्क्रेक आ गया है हल्का हल्का, वो भर के देख लो, अगर निकलेगा हवा तो फिर नया टायर लगा लूँगा, इसमें नहीं है बस। फिलहाल भाई हवा तो डाला लिया हूँ, वैसा कुछ दिक्कत तो नहीं कर रहा है, लेकिन एक बार दिखा दूँ भाई, टायर चेंज करना पड़ेगा नहीं तो। साइकिल तो अच्छा चल रहा है फिलहाल। गाइस चलते हैं, हवा तो ठीक है। मैं तो जा रहा हूँ बड़ी अम्मी के वहीं खाना ना खाऊंगा, बाकी का नहीं पता। मैं तो जा रहा हूँ उधर घूमते। फिलहाल अभी पहुँचे बड़ी अम्मी के यहाँ। भाई अभी बड़ी अम्मी क्या हूँ, सोचा खाना नहीं खा लूँगा है ना, फिर अपना चलेंगे भाई, उधर कार्यक्रम होने वाला है ना, तो उधर भी खाऊंगा ना। हाँ बंटी नहा रहे कुछ मत बनाओ, तू भी खाना है। भात मानते थोड़े गरम। नहीं मत मानना। क्या है सब्जी वब्जी? और इधर बड़ी अम्मी बनाई है बढ़िया खाना में, क्या है टमाटर का चटनी, और इधर रोटी बनाई है अभी गर्मा गर्म, और ये है भिंडी का सब्जी। तो और क्या है, अच्छा क्या नहीं पता भाई। और इधर बढ़िया बनाई है, चलिए खाते हैं। बात खाना बढ़िया क्या खाना। फिलहाल गाइस मैंने खा लिया हूँ, बस खाना भी खाया हूँ एकदम बढ़िया में, इतना खाना खिला दी मेरे को ज़बरदस्ती, पेट भर गया भाई। मैंने ज़्यादा ही खाना खा लिया, मतलब आज पेट भर गया मेरा। अब थोड़ा आराम करते हैं फिर चलेंगे घर है ना, एकदम नींद आ रहा है। देखो फिलहाल गाइस चलते हैं अभी है ना घर, ट्यूशन जाना है अभी। फिलहाल भाई आपको दिखाना तो प्रोग्राम यहाँ होने वाला है, पूरा सीटा पीटअप लगा है। फिलहाल पूरा यहाँ शिवरात्रि का कार्यक्रम होने वाला है, बढ़िया सार्फियत भी लगा है, फुल तगड़ा माहौल होने वाला है भाई। सामने दिखा तो, अंदर तो जाने नहीं देंगे, सामने दिखा रहे तो भाई तगड़ा प्रोग्राम होने वाला है ना। फिलहाल भाई चलते भी घर है ना, जल्दी से ट्यूशन जाना है, ट्यूशन के लिए लेट होगा नहीं तो। अभी के बाद 4:15 मैं जा रहा हूँ भाई डेली की तरह ट्यूशन, तो मिलते हैं 2 घंटे के बाद है ना, मिलते हैं 2 घंटे के बाद। 2 hours later. फिलहाल गए अभी छूटे हैं ट्यूशन से, और भाई मौसम चेंज हो गया, पानी वानी गिरने की संभावना पड़ गई है, पानी वानी गिरने की संभावना पड़ गई है, और पानी स्टार्ट भी हो गया मेरे ख्याल से, ऐसा लग रहा है। पेड़ एकदम हिलना चालू हो गया है, काला काला बादल आ गया। फिलहाल हवा चल रहा है एकदम बराबर। तो भाई फिलहाल देखो रहे फुल काला ही काला बादल है, पानी गिरने के फुल संभावना है ना। फिलहाल चलते जल्दी से घर भाई, एकदम हवा वही चल रहा है, बराबर तो हवा चल रहा है।
इतना मूड या इतना तेज हवा चल रहा है। 2,000 years later. फिलहाल अभी आऊँ मत ट्यूशन से और अभी मुँह हाथ धो के चाय में पीते हैं। नाश्ता में वही चाय और रोटी है, बासी रोटी तो खाते हैं, चाय और रोटी है ना। काला चाय है और बासी रोटी, 2 छोटे दे मेरे को, कैसी है। तो फिलहाल चाय पीते, काली वाली चाय है और बासी रोटी। फिलहाल गाइस अभी नाश्ता से तो हो गया अपना, और इधर मम्मी बना रही थी भटा भूंज के रखी है, और वहाँ पे भी टमाटर भून लिया और ये मटर शायद भरता था बनाने वाली। भरता बहुत अच्छा लगता है भाई, तो वही बना रही शायद लगता है मम्मी, तो बन जाएगा तो खाएंगे। और दादा और दादी टीवी देख रहे हैं, सीरियल का नाम अहिल्याबाई करके है, वही वाला देख रहे हैं। तो भाई अभी के बजे 9:15 और तुम्हारा भाई खाना ना खा लिया। तो फिलहाल ये ब्लॉग होगा तो यही पे। आई होप वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना। थैंक्स फॉर वॉचिंग, गुड नाइट, बाय बाय। Big thank you for being here. बहुत बहुत धन्यवाद।